तो हम खा रहे हैं चिकन। ये देखो मेरे पतिदेव ने बनाया है और ये लोग नीचे खा रहे हैं। देखो काजल दिखाओ क्या खा रहे हो आप, दिखाओ लेग पीस खा के दिखाओ कैसा हो रहा है। ये काजल लेग पीस खा रही है और हम खा रहे हैं ये लोग, आप लोग भी खा लो, बहुत ही यम्मी हो रखे हैं। देखिए